आर्ट कौंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची की जानब से मारूफ कवाल ताज मोहम्मद न्याजी को खराज अदत पेश करने के लिए समा और कवाली मुनद की गई सीनियर सहाफी वसी कुरेशी, राहल बेग नवेद जमशेद साबरी मारूफ कवाल मकसूद अहमद शौकत अली न्याजी अली मोहम्मद खान अब्दुलवाब फरीदी सीनियर सहाफी खलील नासिर अब्दुलसतार मंद्रा तारिक न्याजी मारूफ कवाल शफीक जमान गुलाम रब्बानी न्याजी मरूफ अदीफा और मुसनिफा डाक्टर अली इमाम ने नेजार ख्याल करते हुए कहा आज की इस महसिल में मैं ताज मोहम्मद नियाजी के बरदरान की जानी से और आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान की जानब से आप तमाम मुसुज मेहमानों को खुश आमदीद कहता हूँ आज की ये तकरीब जिस शख्सियत के नाम है वो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं ताज मोहम्मद नियाजी ने अपने वाली बोन न्याजी और अपने बड़े भाई गौस मोहम्मद मियाजी के नक्शे का पर चलते हुए कवाली की दुनिया में एक बड़ा नाम पैदा किया न सिर्फ कराची बल्कि पूरे पाकिस्तान और बल्कि दीगर ममालिक में भी अपने फ़न का मुजाहरा किया और अपना और अपने ख़ानदान का नाम रोशन किया अतरोली ख़ानदान से ताल्लुक रखने वाला ये चश्मो चराग जो गुजशत दिनों हमसे जुदा हो गया एक बहुत ही मदनसार खुश अखलाक खुश गलू अच्छे अखलाक का मालिक एक बार जिससे मुलाकात हो जाए उसको कभी नहीं भूलता था और इस तरह इज़्ज़त इस तरह पजीराई के सामने वाला बाज़ों का शर्मिंदा हो जाता था मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला, ताज मोहम्मद न्याजी उनके वाली मुइन न्याजी बौस मोहम्मद नियाजी और इस खान के दी जो मरुमिन हैं इनके चचा थे जरा नासिर न्याजी साहब अल्लाह उन सबको अपने जवार रहमत में जगाता फरमाए और ख़ासतौर से ताज मोहम्मद जी के बेहसा परवरिगार बशिश फरमाए और इनके जो बरदरान हैं और इनके जो साहबजादगान हैं जिन्होंने भी इनके मिशन को आगे बढ़ाने का प्रोग्राम बनाया है मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको भी कामयाब करें और वह इसी तरह अपने ख़ानदान का नाम रोशन करें और आज का ये जो प्रोग्राम है ताज भाई की याद में है और ताज भाई से जो हमारा ताल्लुक़ है वो कई सालों से है और हमेशा उनसे जितनी भी मुलाकात रही और बहुत अच्छी मुलाकात रही और कवाली के हवाले से जो उनके घराने की खदमात है वो आप सबके सामने हैं अतरोली घराना और बात की जाए चाहे वो ताज भाई की बात हो और उसके अलावा गौस मोहम्मद नासिर की बात हो और ताज न्याजी कवाल का जो एक नाम है और जो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस है और पाकिस्तान की पहली स्ट्रीट जो कवाल के नाम से मंसूब हुई वो भी ताज न्यासी के जो वालिद हैं मोइन ख़ान नियाजी साहब उनके नाम से हुई जो कि शो मार्केट में है और ये पूरी फैमिली का जो ताल्लुक़ है वो फन कवाली से है और कवाली का ये जो फ़न है अब उनके बच्चे आगे लेकर जा रहे हैं जैसे कि ताज भाई के साथ उनके भाई शाद मोहम्मद हुआ करते थे साथ अब इस सिलसिले को जो ख़ानदानी जो एक सिलसिला है उसको आगे बढ़ाते हुए ताज मोहम्मद के जो साहबजादे हैं मंसूर खान न्यासी वो भी आज अपना जो कलाम है पेश करेंगे उनके साथ जितनी भी गुफ्तु रही जितनी भी बातें रहीं वो हमेशा यादगार है हमेशा छोटों की हौसला अफजाई करते थे मोहब्बत से मिलते थे और उनकी कोशिश होती थी कि वो अपने इसम को सबके सामने लेकर आए चाहे वो टीवी चैनल्स के जरिए हो या प्रेस क्लब की अगर बात करें तो प्रेस क्लब में भी जब भी कवाली का कोई प्रोग्राम होता था तो उन्हीं की खदमत ली जाती थी, थी इसी तरह से बस उन्हें अपनी दुआओं में याद रखें इंसान के दुनिया से चले जाने के बाद जो चीज़ हमेशा याद रहती है जो उसके काम आती है एक उसका अच्छा इखलाक और दुआ और मेरी बहुत सारी दुआ ताज भाई के लिए है ताला उनकी मफ़रत फरमाए इस खातिन हजरात ये जो प्रोग्राम है हमारे भाई की याद में आज और बहुत ही अच्छे इंसान थे मैं इनके बारे में क्या कहूँगा पूरी दुनिया ही जानती है इनके खानदान को इनके घराने को और इनकी गलियों को अलहमदिल्ला यहाँ से लेके जहाँ जहाँ कवाली का, का नाम जाता है वो इनके घरों से ही जाता है अल्लाह तरहों को सलामत रखे ये काम रुकने वाला नहीं है मोन नयाजी का जो ख़ानदान है पूरी दुनिया जानती है उस्ताद थे और उस्ताद घराना है इनका और अल्लाह इनको सब्र जमी कथा फरमाए अब इनके बच्चे इस काम को कर रहे हैं अच्छे से अच्छा करेंगे बॉस भाई ने बहुत अच्छा किया हमारे शाहमोद भाई हैं बहुत अच्छा करते हैं अब इनके बच्चे करेंगे मैं ज़्यादा कुछ मतलब क्या कहूँ इस बारे में कि अल्लाह ताला ने इनको वो इनके बड़ों को वो एक हमत अत की जिससे कवाली गाय आज तक दंगा बज रहा है अल्हम्दुलिल्लाह लाला बजता रहेगा अल्लाह इनके बड़ों को सलामत रखे इनको और इनके बच्चों को और बहुत बहुत शुक्रिया जना चार जी भाई और सुमद भाई से अच्छे ताल्लुक थे भाई बंदी जी माशाल्लाह अच्छे अफवाद हैं वो अच्छे गवाल थे खानदानी लोग हैं ताज भाई से भी बड़े अच्छे तल्लु थे शाहजोम भाई से भी अच्छे तल्लक थे अल्लाह का हम अमदायम रखे और ये फोन हाल बच्चे हैं अल्लाह इनको और परवान चढ़ाए हमारी दुआ है और ये अच्छे ख़ानदान के लोग हैं अल्लाह इनको खुश रखे बस इससे ज़्यादा मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ आज ये प्रोग्राम जनाब ताज मोहम्मद नेली साहब की याद में हो रहा है ताज मोहम्मद नेली साहब मेरे ताइाद भाई हैं मोइन नज़िकवाल के ताज में बहुत अच्छे इंसान थे और फनी कवाली के बारे में बताते चलूँ कि ये सात सौ पचास बरसों से ये सिलसिला चलता हुआ आ रहा है हमारे ख़ानदान में और इस वन को लेके ताजबई मशा ले, ले चल रहे थे अब इस दुनिया में नहीं है वो लेकिन उनका जो फ़न है वो हमेशा ज़िंदा रहेगा और उनके फ़न को उनके भाई शाद मोहम्मद न्याजी साहब मंसूर नियाजी साहब शाह मोहम्मद निया साहब इस फ़न को लेके चल रहे हैं हमारी दुआ है अल्लाह ताला उनको इसमें कामयाब करे और उनके मिशन को वो इसी तरह तरीके से ले कर चलते रखते थे और मेरा तलब इनके खान माँदे से ऐसे है कि माशाल्लाह जब से मैंने आँख खोली तो अपने बड़े मामू जनाब गौसमन म्यादी साहब को ही के बड़े हुए इस वजह से मेरा ये उस्ताद घराना भी है और आज तक जो भी टूटा फूटा हम पेश कर रहे हैं वो सब इनके खान मादे की ही दिन है हम पे ताजुमन न्याजी साहब से मेरा बहुत गहरा ताल्लुक़ है क्योंकि जब मैंने अपना करियर स्टार्ट किया तो उस करना उन्होंने बहुत हेल्प करी मेरी जगह जगह मुझे परफॉर्म करने के लिए जहाँ उनके पास वक्त नहीं होता था और वक्त होता भी था, था तो मुझे भेजा करते थे और कहते थे कि जाओ परफॉर्म करो वहाँ और ऐसे परफॉर्म करना कि बेटा आपकी भी इज्जत रहे और हमारी भी इज्जत रहे तो ये एक चैलेंज भी वो मुझे दे दिया करते थे, थे हर वक्त क्योंकि जहाँ मैं परफॉर्म करता था वहाँ मैं ये सोचते जाता था कि मेरी तो इज्जत है लेकिन मेरे साथ साथ इनके खान मानने के लिए बहुत मेरे पे अहम जिम्मेदारी है सलाम, आज की महफिल आज का ये प्रोग्राम हमारे बहुत प्यारे दोस्त हमारे जो बुज़ुर्ग जो थे हमारी फैमिली के जो बुज़ुर्ग थे उनकी एक दोस्ती एक पुराना सिलसिला चला रहा चला आ रहा है मोहन नियाजी साहब से। और इसी सिलसिले को जारी और सारी आज यहाँ पर उनकी नस्लों ने रखा वस भाई फिर ताज ताज भाई शाद मोहम्मद आज ताज भाई की कमी महसूस हो रही है बचपन से इनको देख कर मैंने पढ़ना सीखा इनको सुन सुन के मेरे अंदर हौसला बढ़ा अल्लाह पाक है अल्लाह पाक ताज भाई की बख्शिश व मफ़रत फरमाएँ और उनके साहबजादे हमारे मंसूर को अल्लाह पाक दिन रात राज्यों तरक्की तरक्ता फ़रमाए और उनके पूरे ख़ानदान के गम में हम बराबर के शरीक हैं अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक ओलिया कराम के सदक़े में अहल बैत के सदक़े में अपने हबीब और हबीब की प्यारी प्यारी आल के सदक़े में इनकी बख्शिश व फरमाए फरमाएँग मोहम्मद साहब से हमारा ताल्लुक कोई पंद्रह साल पुराना जब भी कराची प्रेस क्लब में हमने उनसे दरख्वास्त की आप अपने फ़न का मुजाहरा करें तो हमेशा उन्होंने जो है उसके ऊपर लगैक कहा और बगैर किसी हीरोज्ज़त के उन्होंने हमारी दावत को कबूल किया और हमारे कहने पर जो है वो आ, कराची प्रेस क्लब तशीफ लाए और कई प्रोग्राम उन्होंने किए मेरे ख्याल में हर साल ही उन्होंने कोई ना कोई एक प्रोग्राम तबूल प्रड़ किया रही बात है कि उनके फ़न और उनके सारे जो सफ़र है उस पर तो जो लोग कल्चरल बीट से ताल्लुक़ रखते हैं वो उस पर रोशनी डालेंगे लेकिन मुझे जो उनसे जो ज़ाती ताल्लुक़ उन्होंने अपना हमारे साथ पैदा किया उसका ज़िक्र करना लाजमी है मतलब हर प्रोग्राम में वो ज़रूर मुझे दावतनामा भेजते थे व्हाट्सअप करते थे फ़ोन करते थे खैर खैरियत मालूम करते थे और हमने उन्हें कराची प्रेस क्लब की तरफ से जो है एजाज़ी शील्ड भी दी और उनको रिकगननाइज़ किया उनके फ़न को भी और उनकी उनका जो इंतकाल है हमारे लिए बिल्कुल अचानक था मुझे अचानक इतना मिली बहुत अफसोस हुआ और मुझे ज़ाती तौर पे यह सदमा है कि एक बहुत अच्छे दोस्त और एक वज़ादार इंसान से हम जो है महरूम हो गए हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको फिरदौस में जगह दे उनके दर्जात को बुलंद फ़रमाए यकीन करें मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि इतना हमारा दोस्त हमें छोड़ के चले गया मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको फिरदौस में जगहता फ़रमाएँ और जिस तरह वो अपने ख़ानदान को लेके चले अपने वालिद साहब का मोइन न्याजी के बाद फिर गोस मोहम्मद न्याजी ने तो उसके बाद दाद तो मोहम्मद न्याजी जिस तरह लेके चल रहे थे मेरी दुआ है कि शाद मोहम्मद और फैज़ मोहम्मद और ये दूसरे भाई अपने ख़ानदान का नाम लेके आगे चलें ताकि और मज़ीद उनका कवाली में नाम हो और आखिर में फिर मैं दुआ करूँगा कि अल्लाह ताला उनको जंगत में जगाता फरमाए आमीन। जैसा कि आप सब जानते हैं और आपको मद़ किया गया है ख़ास तौर पर मेरे देरीना दोस्त ताज मोहम्मद ने हाजी मरहूम तकरीबन तिरपन या चौवन साल की उम्र में हमने मफात पाई तकरीबन बचपन से हमारा साथ रहा कवाल बिरादरी और तमाम मोजीन हजरात इस बात के बारे में बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि हमारा ताल्लुक बहुत गहरा ताल्लुक रहा है ज़िंदगी में और हूँ किति ज़िंदगी के हवाले से और उनके प्रोफेशन के हवाले से मुझे मौका दिया गया है कि मैं कुछ उनके आप लोगों के कोश गुजार करूँ और मैं उनकी तमाम खदमांत को खराज तहसीन पेश करता हूँ जनाब ताज मोहम्मद न्याजी कवाल कराची में पैदा हुए इनका ताल्लुक तल्लुक बरसीर पाक मशहूर और मरूफ़ मौसी के और कवाली के अजीम घराने अतरौली ज़िला अलीगढ़ यूपी से तकरीबन सात सौ पचास साल से इनके अबावजाद का ताल्लुक है दरगाह हज़रत ख्वाजा निजामुद्दीन ओलिया महबूब इलाही हज़रत अमीर खुसरो से रहा है इनके जदमजद जनाब शाब खास साहब की गायकी व मौसीकी में मुनफरद शनाख्त रखते थे तकसीम हिंद के बाद ताज मोहम्मद न्याजी कबाल के वालिद मोन न्याजी मरहूम अपने वालिद मोहम्मद अली न्याजी और दीगर ख़ानदान के हमरा पाकिस्तान के शहर लाहौर में मुंतकिल हो गए बाद अज़ा कराची के कराची में मुस्तिल सुकूनत इख्तियार की और मोहनियाजी कवाल और हमनावा के नाम से अपना कवाली ग्रुप मुतारफ़ कराया म्याजी कबाल मरहूम का कवाली के शबे को नुमाया मकाम दिलाने में अहम किरदार था उन्हें सूफिया कराम और मशाइ उजाम खानखा अलिया कराम के मुकदस मजारत पर होने वाले इज्तम के अलावा अवामानन्नास में बड़ी मकबूलियत हासिल थी जिजा रखीने से आर्ट्स काउंसल और दीगर मेहमान जो है मधु हैं उन सब की खिदमत में असलम मुख्तसर दो बातें करके मैं अपनी बात को ख़त्म करूँगा कि जिस शख्सियत के लिए आज की ये महफिल सजाई गई है कोई इसमें दो राय नहीं है कि अपने वालद के इंतकाल के बाद और अपने भाई गौसम्मद न्याजी के इंतकाल के, के बाद जिस शख्स का नाम ताज महम्मद न्यासी है उसने अपने ख़ानदान अपने भाइयों अपने बच्चों को जैसा कि कहते हैं ना कि उंगली पकड़ के चलना सिखाया हकीकत में उस शख्स ने वही बर्ताव अपने बच्चों अपने भाइयों के साथ किया बहुत कम भाई इस तरह के मिलते हैं दुनिया में जो अपने ख़ानदान को एक करके चलते हैं तो मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ तोजुम साहब को कि उन्होंने उस पुराशु दौर में जब कोई किसी का साथ नहीं देता उन्होंने अपने लिए अपने ख़ानदान के लिए अपने भाइयों के लिए अपने बच्चों के लिए इतनी अंत तक मेहनत करी इतनी जद्दोजहद तो बहुत नाइस बहुत नफीस बहुत शफीक आदमी था ताज मोहम्मद नियाजी मुझसे बहुत छोटा था लेकिन मेरे लिए दोस्तों में शुमार होता था क्योंकि कभी कभी जब हमारी बैठक होती थी कहीं बैठ के तो अमूमन उसके जहन में एक ही बात होती कि किस तरह मुझे अपने काम को अपने ख़ानदान को अपने घर वालों को ले के चलना है तो मैं नहीं समझता कि आज के दौर में इस तरह के लोग मिलते हैं मुख्तसर नहीं है कि उसकी तारीफ़ तो उसका काम और उसके लिए सजाई गई महफिल बता रही है और जो उसके भाई और उसके बच्चे उसके लिए कर रहे हैं ये इनके लिए काबिल तहसीन है और मेरी दुआ सिर्फ इन लोगों के लिए ये है कि अल्लाह पाकि इनको इससे बढ़ और प्लेटफॉर्म इससे बढ़ और मकाम अतः फ़रमाए बहुत शुक्रिया जना ता न्याजी बहुत अच्छे बहुत नाइस थे और उनका काम बहुत अच्छा था और उन्होंने अपने घर आने के लिए बहुत मेहनत करी बहुत जद्दोजहद करी आज आप देख सकते हैं उनकी याद में लोग कैसे आए हुए हैं बड़ी नवाजिश बहुत शुक्रिया इनको इनकी औलाद को जितनी मेहनत उन्होंने करी है ये भी उतनी मेहनत करें अल्लाह अमामियाँ इनको फरवान चढ़ाए इनके भाइयों को गौसमत न्याजी ताजमत फैज़ मोहम्मद शाद मोहम्मद और इनके जितने ख़ानदान वाले हैं अल्लाह में इनको सबर दे और अल्लाह ताला रहम ताली इनकेम करेबिल सजाद मीर साहब मोजस खुतन हजरात जैसा कि आपको मालूम है इस वक्त हम और आप उस अजीब फनकार को अपनी मोहब्बत का अखराज अक़ीदत के फूल बहर वफा के गुलदस्ते नज़र करने के लिए हाजिर हुए हैं से दाद मोहम्मद त्याजी कहते हैं कल जब तक उनकी शख्सियत हमारे और आपके के दरमियान मौजूद थी हमें उनकी बड़ाई का एहसास था लेकिन शायद आज जबकि वो हमसे रुखसत हो चुके हैं तो हम में से हर शख्स यूँ महसूस कर रहा है जैसे हमारा खेल गरहमोबरह हो गया है जैसे हमारे कदम कारों के कदम एक लम्बे के लिए थप गए जैसे हमारी फिक्र सोचने से इनकार कर दिया है ये ताज मोहम्मद खान की बड़ाई थी और ये हमारी कमी थी कि हम उनकी शख्सियत का पूरा अहाता नहीं कर सके और ये उनकी बड़ाई है कि आज वो हमसे दूर होकर हमसे बहुत नजदीक आ चुके हैं अजीज साथियों लंबी चौड़ी तकनीर का मौका नहीं है आज के इस दौर में जहाँ बात बात पर गरज है कितारो खून जंग, बरपा है जहल नाराजना और मर्ज खरामा है फनकार सरबरहना है ऐसे हालात में ताज मोहम्मद ख़ान की मोहब्बत का खराज पेश करना आपकी और आर्ट काउंसिल की पुख्तिय नज़र की अलामत भी है और उनके फन की कबूलीत का शरफ़ हासिल करने कीत भी है ताज मोहम्मद ख़ान साहब के बारे में चूँकि हमारे दानिश के नए पुराने चराग और हमारे बच्चे मौजूद हैं क्या फन में क्या ख़ूबी थी उनके फन में ख़ूबी क्या थी जब इसी फर्द दो लम्हे लूंगी उनका फन तराशे हुए हीरे की तरह था जिसके एक दो नहीं सैकड़ों पहलू है और हर पहलू में एक अवधि ताजगी एक अवधि चमक और एक अवधि दमक थी शाद मोहम्मद न्याजी ने महफिल समा पेश की नाशा

be के प्रोग्राम की निज़ामत के अब्दुल अब्दुलवसी कुरैशी ने अंजाम दी